नमस्कार दोस्तों, अभी हमारे पास देखिए एक रिक्शा आया है मयूरी का। और देखिए दोस्तों, इसमें फॉल्ट कहाँ पे है। देखिए दड़ाड़ की आवाज़ आ रही है रिक्शे में। देखिए जैसे हम चाबी ऑन करते हैं, देखिए दड़ाड़ की आवाज़ आ रही है। चलिए ज़रा मोटर, चलिए ज़रा इधर चला ज़रा। देखिए दोस्तों, इसमें आवाज़ कैसी आ रही है रिक्शे में। चला, देखिए कितनी तेज़ आवाज़ आ रही है। कट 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 बहुत तेज़ आवाज़ आता है। देखिए कितनी तेज़ झटका लेगा। चलाओ, बंद हो गया। चलेगा, दड़ाड़ की आवाज़ आ रही है दोस्तों, बहुत तेज़ थी। ठीक है, अब इसको हम खोलेंगे और देखेंगे दोस्तों इसमें फॉल्ट कहाँ था। ठीक है, ये देख सकते हो दोस्तों, ये मोटर हमने खोल ली है। देखिए दोस्तों, मोटर खोल ली है। ठीक है, 80 रुपये। ये देखिए दोस्तों, मोटर हम खोल लें, इसमें तो दाड़ा की आवाज़ आ रही थी अभी। और इसमें देखेंगे दोस्तों में फॉल्ट क्या था। देखिए कितना ढेर पानी चला। देखिए ये देखिए दोस्तों, ये देखते हैं कितना पानी निकल रहा है। ये दोस्तों बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो मोटर हमारी चल रही है, तो मोटर चल रही है। ये देखिए कितना पानी निकल रहा है। देखिए अब इसको बनाएंगे और दोस्तों सही करेंगे। ठीक है, ये देखिए दोस्तों कितना पानी निकला इसमें मोटर में। ये देखते हो कितना पानी निकला मोटर का। अब इसमें मोटर खोलेंगे, उसको सही करेंगे, फिर चला के दिखाएंगे दोस्तों। वीडियो में बने रहिएगा। तो दोस्तों, ये अभी हमारे पास एक मयूरी का रिक्शा आया था, जो कि हमने आपको दिखाया था। इसमें बहुत तेज़ आवाज़ आ रही है, दद्दड़ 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 की। इसमें दोस्तों फॉल्ट क्या था, इसकी सेंटर प्लेट ख़राब हो गई थी। ठीक है, ये हमारी सेंटर प्लेट पड़ी है, ये ख़राब हो गई थी। और दोस्तों हमने इसमें नई सेंटर प्लेट लगाई है। मोटर हमने बांध भी ली है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारी मोटर है और ये हमने नई सेंटर प्लेट लगाई है इसमें। ठीक है, मोटर बिल्कुल चला लिया, एकदम ओके कर लिया। अब इसको हम चला के देखेंगे और देखेंगे दोस्तों। देखिए मोटर हमारी सही हुई या नहीं सही हुई, अभी फॉल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है इसमें। देखते हैं दोस्तों मोटर हमारी कैसी चलती है। देखिए दोस्तों, मुट्ठा हम खींचेंगे और देखिए देखिए मोटर हमारी सही चलने लगी। देखिए ये बिल्कुल पूरी हमारी मोटर सही हो चुकी है। अब ये रिक्शा भाई हमारा सही चलने लगा। अभी हम आपको चला के दिखाएंगे। ठीक है, वीडियो में बने रहिएगा। ठीक है, तो दोस्तों जो रिक्शा हमारे पास अभी बहुत तगड़ा फॉल्ट कर रहा था, दद्दड़ दद्दड़ इसमें आवाज़ आ रही थी बहुत तेज़, इसको हमने ठीक कर लिया है। और इसको दोस्तों चला के देखेंगे अभी हम। ठीक है, ये देखिए, ये हमारा मुट्ठा खींच रहे हैं। देखिए ये रिक्शा हमारा चल रहा है। देखिए देखिए ये रिक्शा हमारा चालू हो गया, बिल्कुल सही हो गया ये रिक्शा हमारा। आगे भी चल रहा है दोस्तों, ये पीछे भी चलेगा। ये देखिए, ये भी मेरा पीछे का बटन है। देखिए पीछे बटन दबा रहे, पीछे भी चलेगी। ये देखिए ये रिक्शा हमारा सही हो चुका है दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, कमेंट करें, शेयर करें।